तो दोस्तों हम लोग का पास आ गया डिस्कवर। देखिए कितना सीसी का, 110 सीसी का, ठीक है ना। तो इधर एक स्प्लेंडर खुला है, दोनों सोकर इंड्योरेंस का नया लगाएंगे, मगर हम लोग का पास आदमी कम होने का कारण नहीं जा पाए, ठीक है ना। तो दोस्तों ये गाड़ी का देखिए कार्बोरेटर चेंज हो गया, ठीक है ना, बैटरी भी नहीं है। और इधर काम कर रहा है मेरा आदमी, फिल्टर उल्टर खुलते स्टार्ट करने वाला, ठीक है ना। तो चाबी भी है नहीं है तो डायरेक्ट कर दे, ठीक है ना। देखिए इसका साउंड देखिए, इंजन में ऑयल है ही नहीं, ठीक है ना। देखिए कैसे काम कर रहा है, ठीक है। और किक भी स्लिप कर रहा है, इसे मारते हैं ना ये स्लिप मत है। देखिए अगर पीआर से मारेंगे तभी जाके होगा स्टार्ट, देखिए नहीं तो नहीं होता स्टार्ट, होगा ना। तो इसे मारते हैं तो इसका क्लच प्लेट बदल देंगे, ठीक है ना। कार्बोरेटर ही गाड़ी का नहीं है, देखिए एक 8 नंबर का बोल्ट लगा सही से और एक नहीं लगा, कहीं सेंटर में नहीं है। और इधर भी देखिए कार्बोरेटर शॉर्ट, ये गाड़ी का नहीं है, चेंज हो गया कार्बोरेटर। पुराना गाड़ी खरीद लिया, थोड़ा सस्ता में मिल गया इसलिए ले लिया। बहुत सारा सामान चेंज हो गया, क्या उन्होंने भी ये गाड़ी बेचेगा। थोड़ा बहुत रिपेयर कर लेते मेरे से। सुबह आया था एक गाड़ी एवेंजर, वो सही कर दे, अभी ये गाड़ी दे दिया, बोले किसी तरह रनिंग कर दो। अब इसमें इंजन ऑयल है नहीं, इंजन ऑयल डालेंगे, थोड़ा बहुत टाइमिंग में मिला देंगे और गाड़ी ट्रांस करके दे देते हैं, ठीक है ना। चलने का लायक। और हम क्या करेंगे इसका फटाफट से क्लच प्लेट खुलते हैं तो थोड़ा साइड से मार देना ताकि लीकेज प्रॉब्लम बंद हो जाए, दोनों तरफ मार देना। तो दोस्तों फटाफट से हम लोग इसको फिट कर लेते हैं, ठीक है ना। पहले चक्का फिट कर लेते तब फिर इसका क्लच प्लेट हम चेंज करके नया इंजन ऑयल डालते हैं और फटाफट से फिट करके थोड़ा बहुत वॉश कर देते हैं। गाड़ी में बहुत सारा सामान चेंज, सेल का जो वायर है ना मेन वायर वो है ये नहीं, बैटरी भी नहीं, ख़त्म। तो फटाफट से ये गाड़ी हम लोग सही कर दे। कम से कम 1 घंटा लग गया मेरे को स्टार्ट करने में।